So the first question, as you can read on the board, on your screen, this plus one egg on floor. Which of the following statement is true? Okay, let's see it. Which of the following statement is true? The first is, bete, the melting point of phosphorus is less than of the nitrogen. Nitrogen is highly reactive than the phosphorus, while phosphorus is inert. Nitrogen show higher tendency of the catenation than phosphorus, and nitrogen-nitrogen bond is weaker than phosphorus-phosphorus. Any one of you? Ma'am, option 4. Yes, okay. मेल्टिंग पॉइंट ऑफ फॉस्फोरस कम नहीं होता बेटे, फॉस्फोरस P4 की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है. नाइट्रोजन ज्यादा हाईली रिएक्टिव नहीं होता, ट्रिपल बॉन्ड एग्जिस्ट करता है. नाइट्रोजन में कैटिनेशन भी नहीं होती, नाइट्रोजन N2 की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है. और NN सिंगल बॉन्ड वीक होता है. यार मैं शुरू कर ली हूँ. Which of the following is a non-stoichiometric defect? Frenkel-Schottky metal deficiency and interstitial defect. Yes. Anyone of you? Yes. Shitij, Gitesh, Anji, which one of the following is non-stoichiometric defect? Yes, bete. No one. So, bete, non-stoichiometric defect is metal deficiency defect. Frenkel mein एक कैटाइन इंटरस्टिशियल साइट पे आ जाता है तो रेशियो सेम रहती है. स्टाइकियोमेट्रिक डिफेक्ट होता है जिसमें रेशियो ऑफ कैटाइन और एनायन इज सेम, एंड नॉन स्टाइकियोमेट्रिक डिफेक्ट होते हैं इन विच द रेशियो ऑफ कैटाइन और एनायन इज नॉट सेम. तो फ्रेंकल में द रेशियो विल बी सेम, सेम इन द शॉटकी. शॉटकी में इक्वल नंबर ऑफ कैटाइन एंड एनायन आर मिसिंग. मेटल डेफिशिएंसी डिफेक्ट में there will be deficiency of metal. How? When the metal exists in more than one valences, like iron, nickel, copper, this kind of metal. And interstitial defect mein apna ek, this kind of a Frenkel defect only, ki apna ek cation apni place se dislog hoke interstitial site pe aa jata hai. Theek hai? Now next is, identify the law which is stated as, for any solution, the partial vapor pressure of each volatile component in the solution is directly proportional to the mole fraction. Yes, anyone? Very simple one. Ma'am, option B. B, yes. Henry law mein, it is that pressure applied is equal to the mole fraction. Raoult's law hi ye kehta hai, Dalton law gas ke laws hote hain, Gay-Lussac law is other law of the gases. So next is, bete, pink color of lithium chloride crystal is due to Schottky Frenkel metal excess defect or metal deficient defect. Yes. मेटल एक्सेस डिफेक्ट. हाँ, मेटल एक्सेस डिफेक्ट. जब आप लिथियम क्लोराइड को हीट करते हो लिथियम वेपर्स में से, तो क्लोराइड लिथियम के साथ कंबाइन होने चली जाती है और एक इलेक्ट्रॉन वहां पे ट्रैप हो जाता है जिसे हम एफ सेंटर कहते हैं, तो हमारा लिथियम एक्स्ट्रा रह जाता है. दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड मेटल एक्सेस डिफेक्ट. Which of the following isomer has higher melting point? You have 1,2-dichlorobenzene, 1,3-dichlorobenzene, 1,4-dichlorobenzene. All isomer have same melting point.
Yes. 1-2 means ortho position. 1-3 means para position. Sorry, meta position. 1-4 means para position. And all isomers can't have same melting point. It depends upon the fitting in the crystal lattice. Melting point जो property होती है बेटे वो depend करती है crystal lattice में कोई कितना fit होता है. So yes, tell me now. Your answer will be C बेटे 1-4 para position है. Molecule ज़्यादा symmetrical हो जाता है और crystal lattice में ज़्यादा fit करता है. ठीक है. Which one of the following reaction is not explained by open chain structure of the glucose? Formation of pentaacetate of glucose with acidic anhydride. Formation of addition product with 2,4-DNP reagent. Silver mirror formation with toluene reagent. Existence of alpha and beta form of glucose. Yes, but anyone? All are sleeping? Yes. Yashika, Karan, Shitij, Anshita, Rohan, Varun. So, Vite, the answer lies here. It is D, that are epimers, alpha, beta forms. ठीक है. पेंटाएसिटेट उसने जरूर बनाया था ओपन चेन ने जब आपने एसिडिक एनहाइड्राइड से ट्रीट करना है. 2,4-DNP और टॉलन रिएजेंट का टेस्ट होता है उसका एल्डिहाइड ग्रुप को एस्टैब्लिश करने के लिए. ठीक है. 2,4-DNP और एल्डिहाइड ग्रुप होता है उसका एल्डिहाइड ग्रुप एस्टैब्लिश करने के लिए. ठीक है. नाउ नेक्स्ट इज बेटे विलियमसन सिंथेसिस. पहले विलियमसन सिंथेसिस होती क्या, इसमें आप ईथर्स बनाते हो. ऑफ प्रिपेयरिंग डाई मिथाइल ईथर इज एन SN1 रिएक्शन, एलिमिनेशन रिएक्शन, SN2 एंड न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन. ये बेटे फर्स्ट रिएक्शन, सेकंड रिएक्शन है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन इन एल्काइल हैलाइड, जिसमें आप कोई भी एल्काइल हैलाइड लेते हो उसको RONA के साथ ट्रीट करते हो तो आपको ईथर्स मिलते हैं. तो इसमें जो एल्काइल हैलाइड पे बैकसाइड अटैक होता है RO नेगेटिव का, इसलिए आप बोलोगे ये कौन सी रिएक्शन है, SN2. ठीक है. द रिएक्शन इज SN2. SN1 में कार्बोकेटाइन्स बनते हैं, एलिमिनेशन रिएक्शन में आपको एल्कीन्स मिलती हैं. SN2 में इस रिएक्शन में ईथर्स मिल जाएगी और न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन तो प्रॉपर्टी है जी एल्डिहाइड कीटोन्स की. ठीक है. नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटे क्लोरीन वाटर लूज इट्स येलो कलर ऑन स्टैंडिंग बिकॉज. ठीक है. तो योर ऑप्शंस आर HCl गैस इज प्रोड्यूस ड्यू टू द एक्शन ऑफ द सनलाइट. A mixture of HOCl and HCl is produced in the presence of the light. HOCl and hydrogen gas is produced. And a mixture of HCl and ClO3 is produced due to the action of the sunlight. Yes. The option is बेटे B1. अगर आप क्लोरीन को वाटर में डालते हो तो क्लोरीन और वाटर का येलो कलर इसलिए डिस्चार्ज होता है क्योंकि आपका जो प्रोडक्ट है दैट इज HOCl प्लस HCl. ठीक है. ये याद ही कर लो, क्लोरीन प्लस वाटर विल गिव यू HOCl प्लस HCl. Got it? Now next reaction is during dehydration of alcohol to alkenes by heating with concentrated sulfuric acid, the initiation step is protonation of alcohol molecule, formation of carbocation, elimination of water,
और फॉर्मेशन ऑफ एस्टर. यस बेटे, एनीवन? आपने अल्कोहल लिया है, उसकी डिहाइड्रेशन करवानी है. आपका कैटलिस्ट का पहला क्या काम है? कैटलिस्ट आपने सल्फ्यूरिक एसिड लिया है बेटे, उसका ही सबसे पहले काम आता है कि वो अल्कोहल के ऑक्सीजन के ऊपर अपना H प्लस लगाता है. तो H प्लस क्या है? प्रोटोन ही है. व्हाट इज H प्लस? एक हाइड्रोजन के एटम में एक प्रोटोन होता है और एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है? अगर उस हाइड्रोजन के एटम में से एक इलेक्ट्रॉन निकाल दो तो आपके पास प्रोटोन ही बचेगा. तो वो जो H प्लस आता है कैटलिस्ट से, वो अल्कोहल के मॉलिक्यूल की प्रोटोनेशन करवाता है. मींस जहां पे ऑक्सीजन है वहां पे आके लग जाता है. व्हाट इट द फर्स्ट स्टेप. उसके बाद आपका कार्बोकेटायन बनता है और उसके बाद आपकी एलिमिनेशन ऑफ OH निकलता है, फिर H निकलता है, तो ऐसे वाटर एलिमिनेट होता है. एस्टर्स तो बनते ही नहीं इसे. सो नेक्स्ट इज अमॉर्फस सॉलिड्स आर आइसोट्रॉपी एनाइसोट्रॉपी आइसोट्रॉपी सेम टॉपी थोड़ी स्पेलिंग में चेंज करी हुई है एंड आइसोमेरिक. Anyone? All are sleeping there? Yes, Aditya. Yes. Okay, so the answer will be isotropic. Why? Because you have same types of जो है एटम्स आयन और मॉलिक्यूल आपको मिल जाएंगे. दीज आर आइसोट्रॉपिक इन नेचर. ओके, विच ऑफ द फॉलोइंग रिएक्शन इज यूज्ड टू प्रिपेयर सैलिसाइल्डिहाइड. व्हाट इज सैलिसाइल्डिहाइड? बेंजीन के ऊपर OH, ऑर्थो पोजीशन पे CHO, मतलब फिनॉल की ऑर्थो पोजीशन पे CHO लगाओ, that is salicyldehyde. ठीक है, which of the following reaction is used to prepare salicyldehyde? It is Kolbe's, Itard, Riemer-Teamer or Stiffen. This is very easiest paper बेटे, sample paper. If you are not able to attempt this sample paper, the exam will be more difficult. तो आंसर इज बेटे Riemer-Teamer. Riemer-Teamer इज अ नेमिंग रिएक्शन जिसमें आप सैलिसाइल्डिहाइड बनाते हो फिनॉल से. ठीक है, फिनॉल से आपने सैलिसाइल्डिहाइड बनाना है. आप डाइक्लोरोमीथेन से रिएक्ट करते हो तो आपको सैलिसाइल्डिहाइड मिलता है. व्हाट द पॉइंट? ओके, so the next image now I am sharing it. Let me rotate first. Okay, so the next question you can see Bete is not very much clear. I'm repeating it. Which of the following is an example of a solid solution? Which of the following is the example of the solid solution? The option given to you are sea water, sugar solution, smoke, and 22 karat gold. Okay. Again, I'm repeating, bete. Sea water, sugar solution, smoke and 22 karat gold. Any one of you? Solid solution hai bete, so it can be 22 karat gold. As sea water mein bhi liquid hai, sugar solution mein liquid hai, smoke mein gas hai, and then your answer lies that is 22 karat gold. Next question. The boiling point of alcohols.
are higher than those of hydrocarbon of comparable masses due to hydrogen bonding, ion-dipole interaction, dipole-dipole interaction, and van der Waals forces. Any one of you? It's very easy. Very easy. Yes. Yes, Vinay. Okay, I got one answer from Arushi. That is hydrogen bonding. Yes. So the boiling point of alcohol are higher than those of hydrocarbon, as boiling point alcohols mein kya hota hai? OH, and that is why there is a hydrogen bonding. So the next question you can read, which of the following has lowest boiling point? Water, hydrogen sulfide, H2SC, hydrogen selenium, then H2TE. Yes. Lowest boiling point. So you know that the boiling point increases down the group as the size increases. So the boiling point will also increase, isn't it? Oxygen se bada sulfur hai, sulfur se bada selenium hai, selenium se bada tellurium hai. So boiling point down the group increase karta hai, hame pata hai. Magar hame ye bhi pata hai ki group 15, 16 aur 17 mein hydrides of first member unki exceptional behavior hai. क्योंकि उनमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाती है तो वाटर में तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाएगी इजंट इट तो इसकी एक्सेप्शनली हाई मेल्टिंग पॉइंट या बॉइलिंग पॉइंट हो जाता है इसको तो हम छोड़ दें तभी वाटर इज अ लिक्विड H2S इज अ गैस फिर ये तो बहुत ज्यादा इंक्रीज कर गया होना इसको सबसे कम चाहिए था देन इसको तो इसको छोड़ दिया अब सेकेंड वाले का लोएस्ट बॉइलिंग पॉइंट हो जाएगा ठीक है साइज इसके बाद इसका बड़ा होता है फिर देन इसका सिलीनियम का देन टेलीरियम का ठीक है एज द साइज इंक्रीजेस मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट विल इंक्रीज नाउ अकॉर्डिंग टू दैट क्राइटेरिया दिस डी मस्ट हैव मोर बॉइलिंग पॉइंट देन सी एंड सी मस्ट हैव मोर बॉइलिंग पॉइंट देन बी ये बिल्कुल सही जा रहा है मगर B का A से ज्यादा नहीं है क्योंकि A में हाइड्रोजन बॉन्डिंग है ठीक है बेटे सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट फाइब्रस प्रोटीन आर जनरली इनसॉल्युबल इन वाटर एल्ब्यूमिन इज एन एग्जाम्पल ऑफ द फाइब्रस प्रोटीन ठीक है In fibrous protein, the structure is stabilized by hydrogen bond and disulfide bonds. pH doesn't affect the primary structure of the protein. Yes, Vitin. Now, according to the sample paper, they are giving the answer D, but according to me, the answer must be A also. So, no, it is incorrect. Fibrous proteins are generally soluble in water. The fibrous proteins are not soluble in water like silk. Okay, so that is incorrect. Bete. Albumin is an example of fibrous protein. No, albumin is an example of globular protein. Okay. So pH doesn't affect the primary structure of protein. Yes, they are very much correct. pH, primary structure, jo amino acid ka sequence batata hai, usko affect nahi karta. Secondary and tertiary structure khul jate hain, magar primary structure ko it will not affect. Theek hai? So major product obtained on the reaction of 3-phenylpropene with HBr in presence of ऑर्गेनिक परऑक्साइड जब आप HBr इन प्रेजेंस ऑफ ऑर्गेनिक परऑक्साइड डालते हो इसका मतलब ये फॉलो करेगा एंटी मार्कोनिकोफ रूल ठीक है
HBr का जो नेगेटिव पार्ट है दैट इज Br विल गो टुवर्ड्स दैट कार्बन एटम विच विल हैव नाउ मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन. सो अकॉर्डिंग टू यू व्हाट विल बी द आंसर, इट विल बी वन फिनाइल सॉरी थ्री फिनाइल वन ब्रोमो पेंटेन वन फिनाइल थ्री ब्रोमो प्रोपेन वन फिनाइल टू ब्रोमो प्रोपेन एंड थ्री फिनाइल टू ब्रोमो प्रोपेन. यस एनी वन ऑफ यू कैन ट्राई इट विद ए फिनाइल मीन्स बेंजीन की थर्ड पोजीशन थर्ड थ्री फिनाइल प्रोपीन है आपका. तो आपने ये देखना है कि डबल बॉन्ड के अराउंड किस कार्बन पे लेसर नंबर ऑफ हाइड्रोजन है. अब यहाँ पे एंटी मार्कोनिक ऑफ रूल लगेगा और वहां पे एच चला जाएगा और जहाँ पे मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन है वहां पे आपका बी आर लग जाएगा. यस योर आंसर विल बी बी ऑप्शन. You will get one phenyl, three bromo propane. Okay, so just try it. Now next is bete, which of the following is correct statement for C2H5Br? Which of the following is correct statement for C2H5Br? The first question, first option is it react with metallic sodium to give ethane. Second option is it give nitroethane on heating with aqueous solution of silver nitrite. Third option is it give ethanol on boiling with alcoholic potash. Fourth option, it form diethyl thioether on heating with alcoholic KSH, that is thio linkage, SH of the thio linkage. Yes, but any one of you can try. Yes, you have 1 minute. So, option wise, हम देखते हैं. It react with metallic sodium to give ethane. देखो अगर बेटे इथाइल ब्रोमाइड लोगे मेटालिक सोडियम के साथ रिएक्ट करोगे इसका मतलब आप वुड्स रिएक्शन कर रहे हो. तो वुड्स रिएक्शन में आपके जितने कार्बन गिवन है उससे डबल हो जाएंगे, मतलब आपको इथेन नहीं मिलेगी, आपको प्रोपेन मिलेगी, सॉरी ब्यूटेन मिलेगी. ओके अगर टू कार्बन है तो आपको टू कार्बन और एड हो जाएंगे, यू विल गेट ब्यूटेन. नेक्स्ट ऑप्शन है इट गिव नाइट्रो इथेन ऑन हीटिंग विद एक्वस सॉल्यूशन ऑफ सिल्वर नाइट्राइड. अगर आप याद करो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन तो AgNO2 आपको क्या देता है, आप दो रिएजेंट लेते थे KNO2 और AgNO2. जब KNO2 लेते हो तो वो ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है एंड यू आर गेटिंग नाइट्राइड. और जब आप N से जो AgNO2 के साथ रिएक्ट करते हो तो आपको नाइट्रो इथेन मिलता है. ये बिल्कुल करेक्ट है. सी ऑप्शन क्यों नहीं करेक्ट, क्योंकि आपने एल्कोहलिक पोटैश का मतलब है आपने एल्कोहलिक सॉल्यूशन ऑफ KOH लिया है. तो जब आप एल्कोहलिक ले लेते हो तो कोई भी रिएक्शन सब्स्टिट्यूशन नहीं रहती, ये बन जाती है एलिमिनेशन. ओके जब एक्वस KOH लिखा होता तब ये सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होती. ठीक है देन डी इट फॉर्म डाई मिथाइल थायो ईथर. अगेन अगर इन्होंने एल्कोहलिक KSH ना लिया होता तो बिल्कुल सही प्रोडक्ट होता अगर ये एक्वस ले लेते तो. ओके बेटे नाउ नेक्स्ट इज covalency of nitrogen is restricted to. What is the covalency of nitrogen? Again and again we are doing. Covalency of nitrogen is 4 as nitrogen consists of only 4 orbital
one is of S and three of is P. What the point? Now next question is solubility of the gases in liquid decreases with rise in the temperature because the solution is an endothermic and reversible process, exothermic and reversible process, endothermic and irreversible process, and last is exothermic and irreversible process. Yes, solubility of the gases in liquid. Henry law कहता है जब आप temperature increase करते हो, constant temperature पे तो कुछ नहीं होता. अगर temperature increase करने से KH की value increase करती है और solubility decrease करती है. अब ये आपसे पूछना चाहते हैं क्यों? ठीक है, तो ऑप्शन आपका आएगा बेटे बी कि ये एक एक्सोथर्मिक और रिवर्सिबल प्रोसेस है. अगर आप लो टेम्परेचर पे ये प्रोसेस करते हो तो ज्यादा सॉलिबिलिटी होती है. अगर आप उसी चीज को हाई टेम्परेचर कर दोगे तो सॉलिबिलिटी डिक्रीज होगी और रिएक्शन रिवर्स हो जाएगी और गैसेस लिक्विड से बाहर की तरफ रिलीज होना शुरू हो जाएंगी. ऑल एलिमेंट ऑफ ग्रुप 15 शो एलोट्रॉपी एक्सेप्ट नाइट्रोजन, आर्सेनिक, एंटीमनी एंड बिस्मिथ. यस, नाइट्रोजन, आर्सेनिक, एंटीमनी एंड बिस्मिथ. यस यस, नाइट्रोजन में कोई भी एलोट्रॉपी नहीं होती. सिंपल. ठीक. Which of the following is polysaccharide? Poly means many number of monosaccharides are linked. They are not mono, they are not di. ठीक है? The options are glucose, maltose, glycogen and lactose. Very simple. The most simplest. The answer is glycogen. Glucose तो monomer है, C6H12O6 का बना हुआ है. माल्टोज और जो लैक्टोज हैं वो डाइसैचराइड सॉल्यूशन शुगर्स हैं, इनके दो दो मोनोमर्स हैं. ठीक है, और ग्लाइकोजन है एन नंबर ऑफ ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स जब ज्वाइन होते हैं तब आपको ग्लाइकोजन मिलता है. सब्सटेंस हैविंग द लोएस्ट बॉइलिंग पॉइंट इज हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन एंड हीलियम. वेरी इजी. Which is having lowest boiling point? Noble gases, because noble gases have only van der Waals force of attraction, no covalent bonding. Hydrogen can also exist in H2, then oxygen can also exist in O2, nitrogen can also exist in N2. मगर helium में तो सिर्फ van der Waals force of attraction ही है. Okay, next question. Lower molecular mass alcohol are. इनका लोअर मॉलिक्यूलर मास होता है अल्कोहल का, मींस स्टार्टिंग ऑफ अल्कोहल C1, C2, C3 एंड ऑल. मिसिबल इन लिमिटेड अमाउंट ऑफ वाटर, मिसिबल इन एक्सेस ऑफ वाटर, मिसिबल इन वाटर इन ऑल प्रोपोर्शन एंड इमिसिबल इन वाटर. C2H5OH आप देखते ही हो, तो कोई भी अमाउंट ऑफ वाटर होता है बेटे इट कैन डिजॉल्व. 3:1, 1:3 जो भी ले लोगे उसमें डिसॉल्व हो जाएगी. ठीक है, सो नेक्स्ट इज मैक्सिमम ऑक्सीडेशन ऑफ एग्जिबिटेड बाय क्लोरीन इज, मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट एग्जिबिटेड बाय क्लोरीन इज. यस बेटे, द ऑप्शन आर +1, +3, +5, +7. Yes, you are very much right. It is +7. As chlorine is 3s2, 3p5. Okay, तो इसके पास ठीक है, तो 5 पी के और 2 एस के, सारे अनपेयर्ड हो जाएंगे तो इट विल एग्जिबिट +7.
Now next is, in which of the following cases blood cell will shrink? और बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये बहुत बारी एग्जाम में ट्वेल्थ में पहले आता था एज सब्जेक्टिव वन, तो वहां पे ये जो है सॉल्यूशन की कॉन्सेंट्रेशन पूछते थे, तो आपको ऑप्शंस में मिल गया. व्हेन प्लेस्ड इन वाटर कंटेनिंग मोर देन 0.9% मास बाय वॉल्यूम NaCl, व्हेन प्लेस्ड इन वाटर कंटेनिंग लेस देन 0.9% मास बाय वॉल्यूम NaCl, when placed in water containing 0.9% mass by volume Na solution and when placed in distilled water. Yes bete, our blood is having the kitna usme salinity hoti hai, that is 0.9%. jo bhi hum intravenous injection lagte hain bete, उनमें थोड़ा सा सलाइन ऐड किया जाता है 0.9%. 0.9 के साथ जो हमारा ब्लड है वो आइसोटोनिक होता है, ऑस्मोटिक प्रेशर बिल्कुल सेम होता है. अगर आप 0.9 से कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा दोगे तो आपका क्या हो जाएगा, आपके जो ब्लड सेल्स हैं उसमें से ब्लड बाहर, मतलब वाटर बाहर आ जाएगा और आपकी ब्लड सेल जो है श्रिंक कर जाएंगी. तो ऑप्शन आपका ए आ जाएगा बेटे, जिसमें आपने क्या करना है, अगर आप ब्लड सेल को मोर देन 0.9% NaCl सॉल्यूशन में डालोगे तो दे विल गेट श्रिंक. व्हाट इट, सो ए ऑप्शन. ओके राइट.